सोशल मीडिया में चल रहे ट्रेंड के चक्कर में अपनी जिंदगी तबाह मत कर लेना। अभी कुछ दिन पहले हाथ में सैनिटाइजर डाल के हैंडशेक करने वाला ट्रेंड चला था। देखने में तो ये वीडियोस काफी कूल लग रही थी, लेकिन इसकी काली हकीकत आप लोगों से छुपा ली गई। इस वीडियो में देखो इस ट्रेंड के चक्कर में इन दोनों के साथ क्या हो गया। क्या वीडियो चालू कर दी क्या? ना यार फोटो ठीक ऐसा ही ट्रेंड चला था दिवाली के टाइम पे पटाखा गन वाला, जिससे बहुत लोगों की आंखें चली गई इस ट्रेंड को फॉलो करने में। इसलिए कुछ लाइक्स और शेयर पाने के चक्कर में ऐसे ट्रेंड को फॉलो मत करना जिससे आपका नुकसान हो जाए, क्योंकि लाइक शेयर से ज्यादा आपकी जिंदगी इंपॉर्टेंट है अपने घर वालों के लिए। बाकी ऐसे वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मुझे।